अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू उस्मान ब्यूटी टिप्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मोहतरम जनाब, अगर आपको बलगम, दमा, बादी और नज़ले की शिकायत है तो आपकी इस परेशानी को मद्देनज़र रखते हुए मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा टोटका लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसके इस्तेमाल से आप इन सब बीमारियों से निजात हासिल कर लेंगे। दोस्तों, आपने आधा किलो करेले ख़रीद कर इसको बिना बीज और छिलके के काट कर खुश्क कर लेना है और इस खुश्क किए हुए करेले का आपने सफ़ूफ बना लेना है। इस सफ़ूफ को आपने दोस्तों खाना खाते वक्त जो भी घर में सालन पका हो, इस सफ़ूफ को अपने खाने वाली प्लेट में एक बड़ी चुटकी करेले का सफ़ूफ डालकर रोटी के साथ खा लेना है। बलगम, दमा, बादी, नज़ले का ख़ात्मा इंशाल्लाह हो जाएगा और ये सफ़ूफ बलगम तो बिल्कुल ही नहीं रहेगा। यानी सफ़ूफ के इस्तेमाल करने से बलगम बिल्कुल ही यानी जड़ से ही ख़त्म हो जाएगा। इस सफ़ूफ में और कोई चीज़ शामिल नहीं करनी है। और दोस्तों, खुश्क खांसी के लिए भी छोटा सा इलाज है। अगर आपको खुश्क खांसी है तो उसके लिए आपने सफ़ेद खसखस लेनी है और मिश्री यानी बराबर मिकदार में लेकर अच्छी तरह से पीस लें और दिन में 2 से 3 बार 6-6 माशे खाते रहें। पुरानी से पुरानी खांसी भी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। और नज़ला ज़ुकाम के लिए भी छोटा सा इलाज है कि नज़ला ज़ुकाम और खांसी में अगर आप अमरूद का इस्तेमाल करेंगे तो अमरूद आपका नज़ला ज़ुकाम भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा और आपका जो मैदा है वो भी बेहतर तरीके से काम करने लगेगा। और अगर ज़ाहिर सी बात, अगर आपको नज़ला ज़ुकाम है तो ज़ाहिर सी बात है कि गला भी ख़राब होगा। तो उसके लिए भी एक छोटा सा इलाज आप सुन लीजिए कि गले की ख़राश, खुश्की और दुखन के लिए आपने एक अंडे की सफ़ेदी लेकर और एक बड़े चम्मच शहद और एक प्याली गर्म दूध मिलाकर घूंट घूंट से पीना है। तो इंशाल्लाह आपके जो गले की ख़राश है, खुश्की है या दुखन दर्द हो रहा है गले में, वो भी इंशाल्लाह आपका ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको हमारी अच्छी लगी हो और आपको फ़ायदा हो रहा है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।